मैंने जाते ही उनसे कह दिया था सर इसके लिए तो मैं 1 रुपया ना दूँ, तो वो लोग का कहना था कि सर बारिश में तो ये गाड़ी आवाज़ करेगी ही, लेकिन इतना आवाज़ करना मेरे हिसाब से तो जायज़ नहीं है। भाई अभी मैं आ रखा था अपनी गाड़ी की इस लाइनर की प्रॉब्लम को लेके बजाज के शोरूम में, और भाई इन लोग कह रहे हैं कि इसका जो लाइनर है वो मे भी खराब है। मतलब 2000 किलोमीटर चली भाई गाड़ी जिन के, और उतने में इसका लाइनर भी खराब हो गया। बोलते हैं कि भाई ये बारिश के मौसम में ऐसा ही आवाज करेगा, और इसका मतलब सोल्यूशन यही है कि आप उधर जाके दिखाओ, मे बी ये खराब हो गया होगा या फिर इसमें डस्ट वस्ट जम गई होगी। अब भाई पूरी बारिश में यही करवाता फिरू क्या? मतलब ड्रम एलईडी ले ली तो इसका ये नतीजा कि मुझे इसको बार बार साफ करवाते रहना पड़ेगा। भाई ये व्यू देखो कितना तगड़ा लग रहा है, लेकिन इस व्यू के अंदर जो सबसे ख़राब चीज़ मुझे लग रही है फ़िलहाल की डेट में, वो है भाई अपनी बजाज फ्रीडम। भाई बहुत दिन से चैनल पे मैं लॉन्ग वीडियो नहीं डाल रहा था, इसका ये मतलब नहीं कि ये गाड़ी मुझे खुद ब खुद कंटेंट देगी। भाई इस गाड़ी में आए दिन एक ना एक दिक्कत आ ही जा रही है। अब मैंने एक दिन शॉर्ट में भी डाला था कि मेरी गाड़ी की जो ड्रम है पीछे का, उसमें दिक्कत आ रही है कि ये बजता बहुत बुरी तरीके से। वो वीडियो मैं इसमें अटैच भी करूँगा कि ये बहुत बुरी तरीके से बज रहा है। तो आज भाई फाइनली टाइम निकाल के जाना पड़ रहा है इसको लेके वापी। एक तो भाई एक सबसे बुरी चीज़ मुझे इस गाड़ी की लगती है, मतलब बजाज की लगती है, कि भाई इसके सर्विस सेंटर इतने दूर दूर है ना कि जाने में इंसान को पूरा दुख होता है। एक तो 20-25 किलोमीटर दूर जाना पड़ता है, वो भी इतनी भर बारिश में। तो एक तो रेनकोट पूरा रेनकोट पहन के जाना पड़ रहा है। तो इसी चक्कर में भाई आज फाइनली मैं निकल गया हूँ, और मैंने भाई कल मैंने ऑफिशियल टीवीएस पे मेल डाला था, क्योंकि भाई मेरे को मन नहीं होता जाने का खुद से। उन लोगों का फिर एक चीज़ बजाज की इतनी अच्छी लगी ना भाई, मेल पे रिवर्ट उन्होंने ना 24 घंटे के अंदर अंदर कर दिया। मतलब परसों मैंने मेल डाला और कल ही उनका फ़ोन आ गया कि सर क्या दिक्कत हुई है गाड़ी में, क्या नहीं है, हम आपकी गाड़ी का सोल्यूशन देंगे। तो इसलिए भाई अब चलते हैं, और इसका क्या दिक्कत है। अब भाई बहुत भाई बोलेंगे, मेरे को पता है ये चीज़ कि बारिश में तो ड्रम ब्रेक आवाज़ करता ही है, इससे अच्छा डिस्क ले लेता। भाई डिस्क ब्रेक भी अगर मैं वेरिएंट लेता ना तो उसके आगे डिस्क आता है, पीछे तो ड्रम ही है। तो इसी चीज़ का सॉल्यूशन लेने भाई अभी चलते हैं फटाफट से, और देखते हैं इसका क्या होता है क्या नहीं। मैं इसको भाई 1 रुपया नहीं देने वाला है, वारंटी में ही चेंज करवाऊँगा, जो भी है इसका वारंटी में ही खर्चा होने वाला है। तो चलिए चलते हैं, चलिए।
तो भाई करवा ली अपनी गाड़ी की प्रॉब्लम सॉल्व। और भाई उधर जाके मैंने कोई ख़ास वीडियो वगैरह बनाया नहीं, क्योंकि यार एक तो ये बजाज वाले कहते हैं कि सर हमारी गाड़ी हमारे शोरूम का वीडियो मत बनाइए, तो मैंने भी सोचा जाने दो, कोई वीडियो नहीं बना। तो भाई उधर उन्होंने क्या किया, अगर मैं आपको बेसिक सा आइडिया दे दूँ तो उन्होंने ये टायर खोला, ये पूरा खोला, और ये टायर खोल के फिर अंदर जितना भी वो लाइनर था उसे क्लीन किया, और बस उतना करके। और मैंने एक और इशू जो इनको बताया था, एक तो पहले जाती है लोग जॉब कार्ड खोल देते हैं एक, और उन्होंने जॉब कार्ड में जितनी प्रॉब्लम्स थी जो उनको लगा कि हाँ ये प्रॉब्लम रिजॉल्व करने जैसी हैं, उन्होंने सारी रिजॉल्व कर दी। गियर का भी जो इसका इशू था कि 5वां गियर लगने के बाद जो गाड़ी है ऐसा आवाज़ करती है बहुत ज़ोर से, वो भी इन्होंने ठीक कर दिया। मैंने वॉशिंग का बोला था, लेकिन वॉशिंग का वो लोग कह रहे थे सर चार्ज लगेगा। चार्ज तो ठीक है, लेकिन करके मतलब नहीं, क्योंकि बारिश ही इतनी है कि वॉशिंग करके उसका फ़ायदा क्या था। तो भाई ओवरऑल अगर अपन बिल की बात करें तो बिल भाई 1 रुपया भी नहीं लगा मेरा। पूरा जो ये चेंज हुआ है सब वारंटी में हुआ है, तो मेरा इसमें 1 पैसा नहीं लगा। और मैंने जाते ही उनसे कह दिया सर इसके लिए तो मैं 1 रुपया ना दूँ, क्योंकि वारंटी वाली चीज़ है। अगर आपकी गाड़ी पूरी मतलब बारिश में ऐसे आवाज़ कर रही है, तो वो लोग का कहना था कि सर बारिश में तो ये गाड़ी आवाज़ करेगी ही, लेकिन इतना आवाज़ करना मेरे हिसाब से तो जायज़ नहीं है। तो ठीक है भाई, उनका सर्विस एक्सपीरियंस की अगर बात करूँ तो वो भी बढ़िया ही था, जिस हिसाब से उन्होंने सर्विस की। और मेल पे भाई इन लोग ने मेल पे 24 घंटे के अंदर अंदर मेल रिवर्ट किया। मेरे को फ़ोन आया बजाज के ऑथराइज शोरूम से, और उन्होंने फटाफट से पूरा मैटर समझा और इस चीज़ को ठीक किया। तो भाई अगर मैं अपना सर्विस एक्सपीरियंस दूँ तो भाई बहुत ही बढ़िया लगा मुझे। ओवरऑल अगर बात करें अगर 10 आउट ऑफ, तो भाई मैं 9 तो दूंगा ही। 1 मैं कम इसलिए करूँगा क्योंकि मतलब इतनी जल्दी इतनी इस गाड़ी में दिक्कत आना भाई मुझे बड़ा वो लग रहा है। तो जो भी भाई अगर इस गाड़ी को लेने का प्लान कर रहा है ना, तो भाई बहुत समझ सोच के करना। बहुत अभी मतलब यही है कि इसको ले लेंगे ना तो प्रॉब्लम बहुत देगी ये गाड़ी आपको, इसीलिए थोड़ा सोच समझ के अभी वेट करो इस गाड़ी के लिए। अभी से तो इसको लो मत, अभी इतनी जल्दी ये गाड़ी सक्सेसफुल नहीं है इंडियन रोड्स के हिसाब से, क्योंकि इसके पार्ट्स भी भाई बड़े महंगे हैं। एक तो लाइनर का ही पूछा था मैंने उनसे, तो वो लोग कह रहे सर वारंटी के अलावा अगर हम इसको करने जाएंगे तो ये बहुत महंगा पड़ेगा। तो मैंने बोला यार छोड़ो, अगर फ्री में ही हो गया ये तो अच्छा ही हुआ। तो भाई यही थी वीडियो, उम्मीद करता हूँ आप सभी को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब भी करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। थैंक यू सो मच।